चलो भाई। बैगन। साला तुमको रोके हैं कि बीड़ी मत पियो, अगर चोरी करते समय खांसे तो साले जान ले लेंगे तुम्हारी। साला तू फिर से बीड़ी पीने लगा, फेंक बीड़ी नीचे उतर। और अभी तो रुको। कौन है ये लोग? कौन है रे? अरे खतरनाक लोग बात सारी बात।